पहले से जी मेरे पति के गड़बड़ थी जी। हमें उल्टी खेत में काम कर रहे थे जी, वे उल्टी जस्ट लगी थी जी। वहाँ से ले गए थे, हमें आंसी दिखा लिया, आंसी रेफर कर दिया जी। उसकी कोई बीमारी नहीं पाई। हमें सारे हिसार भी दिखा लिया, उसकी कोई पता नहीं लगा। दिल्ली का उड़ा रेफर काट दिया जिसका कि रोहतक का जी, उड़े भी नहीं कोई कुछ से होया है। फिर उड़े भी दिल्ली का बना दिया, दिल्ली भी हम 4-5 बार ले गए, कोई वो नहीं लगा जी हमको। फिर हमें उड़े नारायणा हॉस्पिटल है जी, उड़े पता लगा गुड़गांव में, उड़े इसका इलाज बनाया जी। हम नारायणा हॉस्पिटल पहुँचे। यहाँ आकर हम डॉक्टर अजीत सक्सेना से मिले और हमारे यहाँ आकर डॉक्टर अजीत को सारे टेस्ट वेस्ट रिपोर्ट देखी और हमारे को बताया कि भाई इसका हार्ट की दिक्कत है, 2 वाल्व डलेंगे। और हम घबरा गए। घबराने के बाद डॉक्टर को घबराने की कोई दिक्कत नहीं, भाई इसका ऑपरेशन होएगा और कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद डॉक्टर ने ऑपरेशन किया है। उसके बाद 2 नलकी डली हैं और बहुत अच्छा ऑपरेशन हुआ है उसके। और खूब घूम रहा है, फिर रहा है, खा रहा है, पी रहा है और कोई दिक्कत नहीं है। और सारा स्टाफ भी बहुत अच्छा है, नर्स है, होमगार्ड है और सारा कोई दिक्कत नहीं है। मेरा नाम बलराज है। मैं खेत में काम कर रहा था। मेरा अचानक घबराहट हुई, पसीना आया और उल्टी और दस्त लगे। उसके बाद मैं आंसी दिखाया, हिसार भी दिखाया, दिल्ली भी दिखाया, रोहतक भी दिखाया। उसके बाद में फिर हमें कोई लोकल हॉस्पिटल से किसी डॉक्टर ने मुझे बताया कि नारायणा हॉस्पिटल है, इसी तरह है। मुझे वहाँ इलाज करवाया। उसके बाद डॉक्टर रंजीत से मिले। डॉक्टर रंजीत ने मेरे टेस्ट किए, फिर वो बोला कि वाल्व डलेंगे आपको। उसके बाद हम घबरा गए, तो डर लगने लगा। तो डॉक्टर ने मुझे बैठा के समझाया कि मतलब आपको कोई ऐसी परेशानी वाली बात नहीं, आपको कोई पता भी नहीं चलेगा किसी प्रकार का। तो उन्होंने हमारा ऑपरेशन किया, तो हम अच्छी तरह से घूम फिर रहे हैं, अच्छी तरह से रिकवरी हो रही है। मुझे पहले घबराहट पसीना आता था जी, अब हम बिल्कुल ऑपरेशन के बाद ठीक हैं। अब हमारे घर जा रहे हैं बिल्कुल हंसते मुस्कुराते घूमते हुए।